सोशल मीडिया पर वायरल हो रही वीडियो जिसमें साफ तौर पर देखा जा सकता है कि ट्रेन खड़ी हुई है और हॉर्न बजा रही है और गेटमैन फाटक नहीं बंद कर रहा और कुछ नौजवानों की ओर से इसकी वीडियो बना फाटक मैन को उठाया गया। तो इस मामले की पड़ताल करने के लिए हमारी टीम वहां वायरल सच जानने के लिए पहुंची तो ये खबर सही पाई गई। नहीं सर जी, ये कोई गलती नहीं है, ठीक है ना। मेरी मैं गड्डी पिछे सी, मैं अपना गेट बंद किया, सिंगल किते, गड्डी आराम नाल पास की। वो मार कूट होंदा कि ना 5-6 बंदे तो उत्ते चढ़ गए, वो मेरा हाथ फड़ी जान। उन्होंने जब मेरी मूवी बनाई तो देखो मैंने अपनी मेरी ड्यूटी 'ਚ दखलअंदाजी देंदे सी ते मैं नहीं, फिर ਆਪਾਂ GRP ਨੂੰ ਲਿਖ ਕੇ ਦੇ ਦਿੰਦੇ ਆ ਫਿਰ ਭਈ ਆ 5-6 ਬੰਦੇ ਆਏ ਸੀ ਮੇਰੇ ਕੋਲ, ਮੈਂ ਮੇਰੀ ਡਿਊਟੀ 'ਚ ਦਖਲਅੰਦਾਜੀ ਦੇ ਰਹੇ ਸੀ। ਨਹੀਂ ਸਰ, ਉਹ ਤਾਂ ਪੋਲੀਟੀਕਲ ਤਾਂ ਹੈਗੀ ਸਰ, ਕਰਾਂਗੇ ਜੀ ਜਦ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਨਾ ਇਨਕੁਆਇਰੀ ਹੋਏਗੀ ਫਿਰ ਕਰਨੀ ਪੈਣੀ ਹੈ ਸਰ। ਨਹੀਂ ਸਰ, ਰੁਕੀ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਡਰਾਈਵਰ ਆਸਤਾ ਲੈ ਕੇ ਆ ਰਿਹਾ ਸੀ ਗੱਡੀ। हाँ पिछे ही सी वो, जो मैं अपना गेट बंद किया उन्हें स्पीड फड़ ली जब ग्रीन हर मेरा होया सिंगल। जागृति लहर के लिए लुधियाना से सुरेंद्र अरोड़ा सोनी की रिपोर्ट।